अरे जाने प्राण निकाल दे मेरे सगरे, कोई ना सुनते ही। ओ भाग्यवान, सुन नहीं है का भाग्यवान? ओ भाग्यवान, काय की कह रहे? काय है वो तुम काम ना करन दे तो काय को बात दे रहे? भाग्यवान वो साल सुना ले खांसी के मारे तो वाले वो मनाते कह रही हूँ। तीन तो डॉक्टर बता दे तो तुम्हारी खांसी सही ना है यार। सेंट जाऊंगा तब राजी होगी तो मैं हम में बैठ जाओ, हवा दिखवाई दे मुझे मोड़ा पे। वाला भेज रही हूँ, आओ इंतजाम कुछ हुआ, आओ वाला भेज रही हूँ। बुढ़ापा खराब हुआ है। रिंको कहा है तो नाने हते के खा के तो जब आप को कहूँ दिखाए कर लावे कछुजा को इंतजाम कर ले, कितने दिन आएंगे खांसता जो गरीब भाई इंतजाम में लगे रहा हूँ, कब जरूरत बच्चे लगाइए ना कि सूखी लगाइए, चक्कर में धर रहा हूँ। क्या बात कर रहे हो? अरे नहीं, तुम गलत समझ रही हैं। देखिए हाथ पाता सेक के लिए ठंडा है रही है, ताते सूखी लगाइए धर रहा हूँ। तो ऐसा कर ले अब तू के भाई ढूंढ ले पिंटू का कहाँ है बेटा, और दवाई दबाएला। चलो आओ ठीक है, आओ जा। कितने है जी पिंटू? कहाँ हो जे पिंटू? खाएगी ये बात दे रहे हो? खाएगो? अरे यार ने काम हो तो यार खाएगो? अरे ये डोकरों को इंतजाम करवाए दे यार। इंतजाम? हाँ, खांसे के बावर भाई जा रहे हैं, दवाई फवाई लाके आनी है कि 3-4 दिन आए खत्म है, पैसे को तना है यार। अरे 15 दिन आते खांस रहे हैं जी। हाँ एक काम करे, आज बुलेंड फाइनल इनको इंतजाम करवा दे भैया, इनको इंतजाम तू कलेश खत्म करवा, मैं ताते मैं कछु काम ना कर लूं। मेरी संगत तो चले। हाँ लल्लू कहाँ आ रहे हैं? क्या बात है, आ जाओ। हाँ। तुम्हारी ये खांसी को इंतजाम करने में जा रहा हूँ। फुलेंड फाइनल भी का हो तो भैया बाद में बताऊँ, तुम नहीं समझ आओगे भैया। तुम घर पहुंचो करके यार इंतजाम हो वाल। आज देखे तुझे को फुलेंड फाइनल। जिन्हें देख मुझे कहीं कहाँ है मोते कह के ना के फ्लैंड फाइनल इंतजाम का हो तू है मोड़ी वैसे चिंता तो करते नहीं, पर देखा तू जाए के ना हिला कहाँ है। चलो जिन्हें देखा तू मुझे कहीं कहाँ है, तू तो पीपरा के नीचे लग रहे हैं। देखा तू मुझे कर रहे हैं मैं इंतजाम में। देखा चलो आ जा। दिमाग में चले का रहा हुआ यार, यहाँ चौं ले आ हुआ है। तू टेंशन मत ले, आज फुलेंड फाइनल व्यवस्था तू ना जान, तू मैं बड़ा हूँ ना। मुझे पता हो कि काका सोच नहीं पत्ती है, काका इंतजाम करनी पड़ती। आजा बताओ तू। तभी तो तू लेके आया। आजा अब देख। सुन, बाबा को तो दाग उझाले को। हाँ बाबा को तो स्थान जाइए। अब तो जी सोच नहीं है कि इनके काजे कौन चीज की व्यवस्था बनावे हो। इनके काजे मतलब ये 3-4 दिन के मेहमान है यार, ऐसा मत करे यार। हंसी है जा रही है ना। 3 दिन आए, 3 डॉक्टर चेंज कर दे, 15 दिन आएंगे लल्लू। अब जो मान लियो ने इज्जत के मशीन के जाएंगे। और सुनी जी सबरे काम करने पड़ते, जी बड़े ने सोचे नहीं पड़ते पहले तो इंतजाम। अब हाल यहाँ जी चली बड़ी है, सबरी बड़ी ज्यादा है तो नुकसान होता तो काट गए और यहाँ जगह फगे बना के पहले तो व्यवस्था कर दी। तो इतने नहीं। हाँ और देखे रिश्तेदार आवत है तुम्हारे में, तो यूँ कहते हैं कि सोचने पे जरा भी जगह ना आती। नहीं बहुत जगह हम पे बस बाबू इंतजाम इतने सही है जगह। अच्छा ये अच्छी है कि जी तक साइड इतने अच्छी है जगह, इतने अच्छी है। चल आ जाए तो देखते हैं। देख पूरी जगह बढ़िया है यार। नहीं इतनी सही है, देख साफ सुथरी जगह। ये सही है यार। नहीं इतनी अच्छी लग रही है यार। अबे मान ले मेरी। अरे यार देख जी जगह सही ना यार, इतनी ही सही लग रही है यार। ये पेड़ सबर जागो तो पेड़ तेरे एक पलंग ले लेंगे। वहाँ सही है पलंग से। कहा बेटा कहा डिसाइड कर रही हो? जी बताओ। जी जगह बढ़िया है कि जालंग की शायद बढ़िया व्यवस्था? काय मकसद है बेटा, मुझे तो बता भले करवत नहीं है। नहीं तुम्हें बताऊं,
नहीं कचू और ही सोच रहे हैं खरियान बनानो है नहीं नहीं कर नहीं। बता नहीं का करना अब जी बताओ तुम एक बात सोचो, यहाँ अगर आंच लगी नीचे तो ऊपर को पेड़ उजट जाओ पूरा हाँ है जरा को, और इतनी की साइड वो जगह आती है तो इतनी की साइड बचे जाओ पीपर आप। अच्छा कोई करवत हट जाए, कोई आंच लगाया जाए बाबा। ऐसे ही कोई हाँ ये तो तुम्हारी सही सोच है। ऐसी बात है ना ने हाँ? ने कजू और हुए क्यों कह रहा हूँ हाँ। पहले तुम जगह डिसाइड कराओ जी बढ़िया है ना तक। हाँ वो सही जगह। आ जाओ आ जाओ आ जाओ देखते चलो देख जी है कलदार तुम लक्षण है सर। हाँ बताओ तुम कौन सी जगह। आ जाओ आ जाओ देखियो क्यों कह रहा हूँ बस इतना डिसाइड करो यार हाँ कि बेटा बाबा के बगल में है कि जालन पे है? बेटा यहाँ चोर हो यही ठीक है। चलो ठीक है। हाँ कोई लगाया जाओ करवत तो कम से कम पीपत तो बच जाओ। हाँ हाँ वही तो सोच रहा हूँ मैं। हाँ हाँ यहाँ ठीक है जी बढ़िया जगह। जी जगह फाइनल है गई आओ ये फाइनल है गई। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ। तो कहीं पूछ लेते हैं मोए लक्ष्मी चंदा लल्लू। हाँ बेटा भाई बाप बता देने के कहू कर्म में आँच ना लगी। हाँ। तेने बेटा जी सोच कैसे लगी कर्म में आँच लगी जाएगी। कौन सी चूतिया ने सोची। तू तो कह रहे हो हवा लगे कर्म में आँच नहीं लगी जाए कहूँ। तुम्हारे दिमाग की बात है, मैं तो दाग के काजे जगह देख रहा हूँ पापा ही बगल में दे दूँ। कौन है काजे खांसी कह रही ना तुम्हें, मुझे सोच रहा है डॉक्टर साहब ने कह रही है कि कबू जिद्दी जगह है। अरे। देखो पहले सुन तो लो पहले सुनो देखो इज्जत की बात है। चार आदमी आएंगे नो कहेंगे कि तुम पे डोकरा जरा वे काजे जगह हूँ ना तो मैं पहले तो साफ करके लिप पोते के तरह हूँ। मैं मरवे की अभी तो सोच रहा है भूखे मर जाओगे तुम्हें। दवाई को तो दम ना तुम पे सुनो 2 रुपया खर्च कर देती ना का तुम सही है या तो। अब कहाँ गई खांसी तुम्हारी, तुम ड्रामा करते हो। नारायण में अभी तो मैं मरवे की सोच रही है। अभी तो तुम माल बनाना हूँ 100 साल जिए दाग लगावे सब चीजों को पहले ही जगह डिसाइड कर ली लक्ष्मी चंदन ने नो गुस्सा बते वो इन पे दवाई तो करा बता ना भाई। बताओ ऐसी औलाद परमात्मा खाओगे नहीं दे। ये पंडितानी है जे सगरे कौतब करते है कह रही मोड़े इनते जिन्हें दिखा रहा हो दवाई कराएंगे नहीं मारे वे को इरादा पहले ही सोच लो। बारे बा औलाद हूँ यो कहता हूँ तुम दुखी है जाओगे।